देखो खिलाड़ी उतर चुके हैं मैदान में, वो खड़ा है, सगले फैल रहे हैं अभी। गेंद फेंकने वाले हैं। खपरी में मारो को तक देर लगी। खपरी में तक आ जाओ खिलाड़ी में खपरी में मारे फिर तक देखो कितना बड़े गेंद जाइए। तक खपरी में ध्यान करके मारे तक खपरी में मारी भाई बना दी मस्त जाके बता अरे आया ऊपर अरे आउट कर भाई कौन तेरे मार होगी कौन करे कि क्या मार होया वो कौन तेरे मार धर रुक जा क्या हुआ एक आ दौड़िया दीदी समझ एक ओवर छोड़ भैया ले ये इलाज नहीं तो ये इलाज नहीं ले ये देख लू ले मामा रुक ले मामा ले लो करे रे बंद मामा दे गिर होया मन तारे यहाँ का मानो कर याकी नहीं कीपर का रहता वक्त लगी तक हां विकेट में ना मार के रखे ईटर में मार के विकेट में लगी ये ईटर में नहीं चेहरा लगी विकेट में ईटर में मारो करे वाले कने के जेहेतु विकेट में लगी तक ये देख बच गया तीन गेंद एक रन पल्ली में बेले गुड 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 लागी वाइट नहीं है लागी है वैसे हां वाइट नहीं है सही है बाजी अब की हमारे खपरी में मारे तो निक जाइए इसकी गाड़ी मार हाँ सर